बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छींकने वाले को चाहिए कि ज़ोर से अल्हम्दुलिल्लाह कहे ताकि कोई सुने और जवाब दे। बेहतर यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहे, उसके जवाब में सुनने वाला कहे यरहमुकल्लाह, कि इसका जवाब देना वाजिब है। और दूसरे के यरहमुकल्लाह कहने के बाद फिर छींकने वाला कहे यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम, या कहे यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम। और किसी को एक मजलिस में कई मरतबा छींक आई तो एक मरतबा ही जवाब देना वाजिब है, और उसको दोबारा छींक आई तो दोबारा जवाब देना वाजिब नहीं बल्कि मुस्तहब है। अल्लाह ताला आलम।